हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति मुटकुरे। वेलकम टू माय चैनल आई लव कुकिंग। आज हम बनाने वाले हैं उपवास में खाए जाने वाले साबूदाना के वड़े। उसके लिए हमें चाहिए 1 कटोरी साबूदाना, जो भी हमने भिगो के रख दिया है, 2 आलू उबाल के रखे हुए, नमक, हरी मिर्च को क्रश करके रख दिए हमने, और ये मूंगफली है जिसे भून कर छिलका उतार के उसका भी क्रश बना लीजिए, और ये जीरा है। तो अब हम बनाने जा रहे हैं हमारे वड़े। इसके लिए हम एक बाउल में हमारे ये साबुदाना लेंगे। उसमें ये हमारी मूंगफली, 1 कटोरी मूंगफली क्रश वाली, हरी मिर्च 4 से 5 हरी मिर्च है ये, नमक स्वाद अनुसार, और ये हमारा जीरा हाफ। इसको हम पहले अच्छे से मिला लेंगे तरह से। इसे मिलाने के बाद में हम डालेंगे आलू। हमने 2 आलू बॉईल किए हैं, लेकिन पहले हम एक ही आलू इसमें क्रश करके डालेंगे। जरूरत पड़ने पर ही हम दूसरे आलू का यूज करेंगे। इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। टाइट बनना चाहिए इसका डो गीला नहीं पड़ना चाहिए, वरना कैसे साबूदाना के वड़े जो होते हैं वो ज्यादा तेल पी लेते हैं। अब हमारा ये टाइट डो तैयार हो गया। हमें एक ही आलू में हमारा ये डो तैयार हो गया, और ये हमारा ये आलू हमारा बचा हुआ है, हम इसका भी यूज करेंगे। चलिए बनाते हैं हम बड़े। एक कढ़ाई में हमने तेल गरम करने को रख दिया है, जब तक हम अपने बड़े तैयार करेंगे। उसके लिए हम एक हाथ में थोड़ा सा पानी लेकर इस तरह से बॉल्स बनाना है, और इसको इस तरह प्रेस करके हमारे बड़े तैयार करेंगे। ये देखिए हमारे ये बड़े तैयार हो गए। इसी तरह से हमें बाकी सभी बड़े तैयार करना है। ये देखिए इस तरह से हमारे ये बड़े तैयार हो गए, और हमारा तेल भी गर्म हो गया है। अब हम एक एक करके ये बड़े इसमें तलेंगे। हल्के से गोल्डन ब्राउन होते तक इसे तलना है। देखिए फ्रेंड्स, अभी हमारे बड़े गोल्डन ब्राउन होते आ गए हैं। तो इसे अब हम एक ट्रे में निकाल लेंगे। इसका तेल अच्छी तरह से निकाल लीजिए, ताकि तेल ना रहे। इस तरीके से हमारे सारे बड़े निकाल लेंगे हम। ये उसके बाद में हमारे जो एक आलू बच गया था, हमने उसके एक लंबे लंबे ऐसे इस तरह के पीसेस काट लिए हैं, और उसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। अभी हमारे आलू भी हो गए हैं, और एक सर्विंग डिश में निकाल लेंगे। ये आलू को हम एक सर्विंग डिश में निकाल लेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, ये तैयार हो गए हमारे उपवास वाले साबूदाना वड़े। इसे दही के साथ खाइए। और आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे बताइए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और आपके जो भी सजेशन हो प्लीज मुझे लिख के भेजिए। थैंक यू।